नमस्कार, मैं सुमांजलि मेशीदा ढाबा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बेसन का शीरा। जैसे कि फ्रेंड्स आप देख रहे हैं कि आजकल के मौसम में बच्चों से लेके बड़ों तक सबको सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा है। तो फ्रेंड्स, ये बेसन का शीरा दादी नानी के समय से चलता आ रहा एक घरेलू उपाय है। तो फ्रेंड्स, ये हमारी काफ़ी प्रॉब्लम्स को ख़त्म करता है। देख लेते हैं हमें इसे कैसे तैयार करना है और इसे हमें कैसे पीना है। बेसन का शीरा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 कटोरी बेसन ले लिया है। नॉर्मल बेसन है। 3 चम्मच देसी घी, 3 से 4 चम्मच चीनी। चीनी आप अपने स्वाद के हिसाब से जितना मीठा पसंद करते हैं उस हिसाब से ले लें। यहाँ पे मैंने 5 कटोरी पानी ले लिया है। 1 कटोरी मैंने यहाँ पे बेसन लिया है, इसी कटोरी से नाप करके मैंने यहाँ पे 5 कटोरी पानी ले लिया। पानी हमने यहाँ पे ज़्यादा इसलिए लिया है क्योंकि जो बेसन का शीरा है वो काफ़ी पतला बनता है। इधर मैंने पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही पैन गर्म होगा हम इसमें देसी घी डाल देंगे। देसी घी को मेल्ट होने देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे बेसन। बेसन को लगातार चलाते हुए हल्का गोल्डन कलर आने तक भून लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, लगातार इसे चलाते हुए हमने बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको चलाते हुए भूना है। ये काफ़ी वेट में हल्का हो गया है और थोड़ा सा इसे भून लेंगे। फ्रेंड्स, ये जो बेसन का शीरा है ये बहुत ही स्वीट मेडिसिन है। एक्चुअली फ्रेंड्स, ये इतना टेस्टी बनता है कि बच्चों से लेके बड़ों तक सबको बहुत पसंद आता है और ये पीने से हमारी काफ़ी प्रॉब्लम्स ख़त्म होती हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप ठीक हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप इसे वैसे भी बना के पी सकते हैं या फिर आप इसमें कम पानी डालकर इसे एक हलवे की तरह बनाकर और अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स ऐड कर खा सकते हैं। अभी हम शीरा तैयार कर रहे हैं तो इसे हम लाइट ब्राउन कर लेंगे बेसन को। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बेसन जो है वो भुज के तैयार है। बहुत स्मूथ जो है पेस्ट बन गया है ये। अब हम इसमें जो चीनी ली है वो मिला देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब तक मिलाते रहेंगे जब तक कि बेसन और चीनी दोनों अच्छे से मिक्स ना हो जाए। ये फ्रेंड्स, चीनी और बेसन जो है आपस में मिक्स हो गए हैं। अब इसमें हम धीरे धीरे करके पानी मिलाएंगे। यहाँ पे मैंने 3 कटोरी के करीब पानी जो है वो मिला दिया है। इसे हम मिक्स करेंगे। पानी को आप धीरे धीरे डालें, जितना कि आप पतला शीरा पीना चाहते हैं उस हिसाब से आप पानी को ऐड करते चले जाएं और इसको लगातार हिलाएं ताकि इसमें लम्प्स ना बने। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बेसन जो है काफ़ी गाढ़ा हो गया है। यहाँ पे हमारे पास और पानी है, हम वो इसमें मिला देंगे और इसे फिर से लगातार चलाएंगे। ये हमारे पास 2 कटोरी पानी था, वो भी हमने इसमें डाल दिया है और इसे हम फिर से चला लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बेसन का जो शीरा है वो बनके तैयार है। इसे हमने लो फ्लेम पर धीरे धीरे चलाते हुए पका लिया है। बेसन के शीरे को हमें एक सूप की तरह तैयार करना है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। ये बनके बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम सर्व कर लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, बेसन का शीरा बनके बिल्कुल तैयार है। ये एक सूप की तरह तैयार हुआ है और फ्रेंड्स इसे हमें एक मेडिसिन की तरह ही लेना है। ये एक घरेलू उपाय है। जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो हमें 3 दिन या फिर 5 दिन के हिसाब से दवाई देते हैं, जिसे लेने के बाद ही हम ठीक होते हैं। सेम उसी तरीके से ये बेसन का शीरा जो कि एक घरेलू उपाय है, इसे भी हमें लगातार 3 दिन लेना है और 3 दिन लेने से ही हमें इसे आराम मिलेगा। और फ्रेंड, जब मैं छोटी थी तो मेरी मम्मी मुझे इसी तरीके से बेसन का शीरा बना के दिया करती थी और वो मुझे रात के समय देती थी सोने से पहले, ताकि नेक्स्ट डे मैं काफ़ी अच्छा महसूस कर सकूं। और अब जब मेरे बच्चों को इस तरीके की सर्दी खांसी जुकाम जैसी प्रॉब्लम होती है तो मैं उन्हें यही बना के देती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगी कि आप इसे रात के समय लें और इसे लेने के बाद आप रेस्ट करें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और अगर आपको बेसन के शीरे की ये रेसिपी पसंद आई हो तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक, शेयर एंड कमेंट्स। थैंक यू।